गया। दिन के समय में भी दोस्तों वो रास्ता एकदम सुनसान सा लग रहा था। चारों तरफ साए साए की आवाजें आ रही थी। तभी उसको रास्ते के किनारे पर एक सुंदर सी दुल्हन दिखाई दी जो दोस्तों रो रही थी। वो उसे कुछ पूछता तभी उसके पास वो आकर के वो रोते हुए बोली, मैं रास्ता भूल गई हूँ, मुझे शहर जाना है। मैं अपने पति के साथ कार से इस रास्ते से गुजर रही थी। अचानक एक काली बिल्ली ने हमारा रास्ता काट दिया। मेरे पति ने कार रोकी तभी उनको झाड़ियों के पीछे से एक औरत के रोने की आवाज आई और वो वहां चले गए। तभी उनके चीखने की बहुत तेजी से आवाज आई और मैं दौड़कर जब वहां गई तो देखा